अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक होगे, खैर खैरियत से होगे। अच्छा, ये 30 बोर पिस्टल है। ये अब्बास अब्बास खान के लिए तैयार किया हुआ है। अब्बास खान, ठीक है ना? अब्बास खान आपका पिस्टल है, ये देखो। अभी हम टेस्ट फायर करने जा रहे हैं। उस पे ब्रश को, हाँ ओके हाँ।